ଆଜିର ଯେଉଁ ଆମେ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ରଖିଛେ, ମେନଲି ଏଇଟା ଏଇଥିପାଇଁ ରଖିଛେ, ଆଜି ଆମ ପାଇଁ ଗୋଟେ ବହୁତ ଭଲ ଦିନ। ଆମର ଯେଉଁ ଦକ୍ଷତା ବିକାଶ ପ୍ରତିଷ୍ଠାନ ଭୁବନେଶ୍ୱର, ତାର ସ୍ଥାୟୀ କ୍ୟାମ୍ପସ୍ର ଲୋକାର୍ପଣ ହେବ 20 ତାରିଖ ଦିନ। ଆଉ ଏହାର ଲୋକାର୍ପଣ କରିବେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ ଉପସ୍ଥିତ। ଆଉ ରହିବେ କେନ୍ଦ୍ର ଶିକ୍ଷା ଓ ଦକ୍ଷତା ଏବଂ ଉଦ୍ୟୋଗ ମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ, କେନ୍ଦ୍ର ପେଟ୍ରୋଲିୟମ ପ୍ରାକୃତିକ ବାଷ୍ପ ତଥା ଗୃହ ଓ ନଗର ଉନ୍ନୟନ ମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ହରଦୀପ ସିଂ ପୁରୀ, କେନ୍ଦ୍ର ପେଟ୍ରୋଲିୟମ ଓ ପ୍ରାକୃତିକ ବାଷ୍ପ ରାଷ୍ଟ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଆମର ଯିଏ, ସେ ରାମେଶ୍ୱର ତେଲିଜୀ, ସିଏ ବି ରହିବେ। ଓଡ଼ିଶାର ସ୍କିଲ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ଟେକ୍ନିକାଲ ଏଡୁକେସନ ମିନିଷ୍ଟର ନାୟକ, ଆମର ପ୍ରେମାନନ୍ଦ ନାୟକ ବାବୁ ରହିବେ। ଆମର ସାଂସଦ ଅପରାଜିତା ଷଡ଼ଙ୍ଗୀ ଏବଂ ବିଧାୟକ ସୁରେଶ ରାଉତରାୟ ମଧ୍ୟ ଉପସ୍ଥିତ ରହିବେ। ସବୁଠୁ ଖୁସିର କଥା ଯେ ଏଇ ଯେଉଁ କ୍ୟାମ୍ପସ୍ର ଭିତ୍ତିପ୍ରସ୍ତର ସ୍ଥାପନ ହୋଇଥିଲା ଆମର ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ମହାମହିମ ରାମନାଥ କୋବିନ୍ଦଙ୍କ ଦ୍ୱାରା 2018 ମାର୍ଚ୍ଚ 18 ତାରିଖରେ। ମୁଁ ଆଜି ଏଥିରେ ଟିକେ ସେ ସ୍କିଲ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଯେଉଁଟା ଆମର, ତା ବିଷୟରେ କିଛି କହିବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ଏଇ ଗ୍ରୀନଫିଲ୍ଡ ମେଗା ମଡ଼େଲ ସ୍କିଲ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ର ସ୍ଥାୟୀ କ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଓଡ଼ିଶା ସରକାରଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଯୋଗାଇ ଦିଆଯାଇଥିବା 46.172 ଏକର ଜମିରେ ନିର୍ମାଣ କରାଯାଉଛି। ଏହା ମାଧ୍ୟମରେ ସ୍ୱଦେଶୀ ଭିତ୍ତିଭୂମି ଏବଂ ଜ୍ଞାନକୌଶଳ ବଳରେ ଏକ ଶିଳ୍ପ ଅନୁକୂଳ ପ୍ରତିଭା ଭଣ୍ଡାର ସୃଷ୍ଟିରେ ବିଶ୍ୱସ୍ତରୀୟ ଶିଳ୍ପ ଆଧାରିତ ତାଲିମ ପ୍ରଦାନ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ଏହା ନିର୍ମିତ ହୋଇଛି। ନୂଆ ଶିକ୍ଷାବର୍ଷ ପାଇଁ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କର ନାମ ଲେଖାଯାଇଛି, ଅଲରେଡ଼ି ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ବି ଜଏନ୍ କରିସାରିଲେଣି। ଭାରତ ସରକାରଙ୍କ ଆତ୍ମନିର୍ଭର ଭାରତ ଏହି ଲକ୍ଷ୍ୟ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ପାଇଁ ବେରୋଜଗାର ଏବଂ ଅବହେଳିତ ଯୁବବର୍ଗଙ୍କୁ ନିଯୁକ୍ତି ସୁଯୋଗ ଏବଂ ଉଦ୍ୟୋଗ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ଦକ୍ଷତା ବୃଦ୍ଧି ପାଇଁ ଉପଯୋଗୀ କରାଇବା ଦୃଷ୍ଟିରେ ଏହି ମେଗା କ୍ୟାମ୍ପସ୍ର ସାମଗ୍ରିକ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ। ଆଗାମୀ 10 ବର୍ଷ ଭିତରେ ଏହି ଦକ୍ଷତା ବିକାଶ ପ୍ରତିଷ୍ଠାନ ଏହାର ନୂତନ କ୍ୟାମ୍ପସ୍ରେ ବିଧି ବିଷୟଭିତ୍ତିକ ପାଠ୍ୟକ୍ରମରେ ଅନୁମାନ 50,000 ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱର ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀମାନଙ୍କୁ ତାଲିମ ପ୍ରଦାନ କରିବ। ଏହି ଆକର୍ଷଣୀୟ ନୂତନ କ୍ୟାମ୍ପସ୍ରେ ଓଡ଼ିଶାର ଏଇଟା ଯେଉଁ କ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଆମର ଓଡ଼ିଶାର ଖୋର୍ଦ୍ଧା ଜିଲ୍ଲାର ଜଟନୀ ତହସିଲ ତାରାବୋଇ ଗ୍ରାମରେ ମନୋରମ ପରିବେଶ ପରିବେଷ୍ଟିନରେ ସୃଷ୍ଟି କରାଯାଇଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ଓଡ଼ିଶାର ଆରାଧ୍ୟ ଦେବୀ ବରୁଣେଇଙ୍କର ନିବାସସ୍ଥଳୀ ବରୁଣେଇ ପାହାଡ଼ ନିକଟରେ ଅବସ୍ଥିତ। ଆଧୁନିକ ଓ ପାରମ୍ପରିକ ଡିଜାଇନ୍ ଦୁଇଟା ଯାକ ଭିତରେ ସମତୁଲତା ରଖାଯାଇ ଏହି କ୍ୟାମ୍ପସ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ପିଢ଼ିର ଗୁରୁକୁଳ ଭାବେ ପ୍ରତୀୟମାନ ହେଉଛି। ଏହି କ୍ୟାମ୍ପସ୍ରେ ଏକ ଆକର୍ଷଣୀୟ ସ୍ଥାପତ୍ୟର ଡିଜାଇନିଂ ରହିଛି, ଯେଉଁଥିରେ ପ୍ରଶାସନିକ ଜୋନ୍, ଶିକ୍ଷା ଜୋନ୍, କ୍ରୀଡ଼ା ଓ ଅବସର ଜୋନ୍, ଆବାସିକ ଜୋନ୍ ଏଟ୍ସେଟ୍ରା, ମାନେ ସମୁଦାୟ ପ୍ରେକ୍ଷାଳୟ ସବୁ ବନାଯାଇଛି। ଭାରତ ସରକାରଙ୍କ ସ୍କିଲ ଇଣ୍ଡିଆ ମିଶନ ଲକ୍ଷ୍ୟ ପରିପୂରଣ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ପେଟ୍ରୋଲିୟମ ଆଉ ପ୍ରାକୃତିକ ଗ୍ୟାସ୍ ମନ୍ତ୍ରଣାଳୟର ଦୃଷ୍ଟିକୋଣ ଆଧାରରେ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଏହି ଦକ୍ଷତା ବିକାଶ ପ୍ରତିଷ୍ଠାନ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିବାର ପରିକଳ୍ପନା କରାଯାଇଥିଲା। SDI ଭୁବନେଶ୍ୱରକୁ ଦେଶର ଏକ ଆଦର୍ଶ ପ୍ରତିଷ୍ଠାନ ଭାବେ ଗଢ଼ି ତୋଳିବା ପାଇଁ, ଓଡ଼ିଶାରେ ଦକ୍ଷତା ବିକାଶର ଆବଶ୍ୟକତା ପୂରଣ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ପୂର୍ବୋଦୟ ଉପକ୍ରମ ଆଧାରରେ ପୂର୍ବ ଭାରତ ଅନ୍ୟ ଦିଗରେ ଏହି ଆବଶ୍ୟକତା ପୂରଣ ଲକ୍ଷ୍ୟ କରାଯାଇଛି। ଏଥିରେ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଅଏଲ୍, ଆମର ଯେଉଁ ଓଡ଼ିଶାରେ ଯେଉଁ SDI ହେଉଛି, ତାକୁ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ଅଏଲ୍ ସ୍ୱଚ୍ଛାକୃତ ନେତୃତ୍ୱ ନେଇଛି, କିନ୍ତୁ ଏହା ସହିତ ଆଉ 7ଟି ପ୍ରମୁଖ ରାଷ୍ଟ୍ରାୟତ୍ତ କମ୍ପାନୀ, ତୈଳ କମ୍ପାନୀ, ONGC, ଗେଲ୍, BPCL, HPCL, EIL, ବାମୋଲରି ଏବଂ ଅଏଲ୍ ବି ଏଥିରେ ସହଯୋଗ କରୁଛନ୍ତି। ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆମର ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଆଜି ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବାକୁ ଚାହିଁବା ଯେ ତତ୍କାଳୀନ କେନ୍ଦ୍ର ପେଟ୍ରୋଲିୟମ ଏବଂ ପ୍ରାକୃତିକ ଗ୍ୟାସ୍ ମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ତାଙ୍କର ମାର୍ଗଦର୍ଶନରେ ଏହାର ସ୍ଥାପନ କରାଯାଇଥିଲା। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏହାର ଗୋଟେ ପଞ୍ଚେଶ୍ୱର ଠାରେ ଆମେ ସେତେବେଳେ ଗୋଟେ ପାଇଲଟ୍ କ୍ୟାମ୍ପସ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଥିଲୁ, ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲୁ। ସେ ପାଇଲଟ୍ କ୍ୟାମ୍ପସ୍
2016 मे 16 रे उद्घाटन होता प्रधान मुख्यमंत्री नवीन पटनायक एवं तत्कालीन पेट्रोलियम मंत्री श्री धर्मेन्द्र प्रधान यार उद्घाटन करते। स्किल डेवलपमेंट रे बहुत सारा एरिया अच्छी ता भितर आम जो एरिया रे एपर्यंत फोकस करिछु से गुड़िक है जो पाठ्यक्रम चली जोटा कि पुराणा कैंपस चली नुआ कैंपस चल से गुड़ाक है इंडस्ट्रियल वेल्डिंग शिल्प विद्युतीकरण जो ऑयल एंड गैस पावर फायर फैब्रिकेशन टैक्सियन इंस्ट्रूमेंटेशन पाइप फिटर जोटा कि सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन बहुत यूज हे एवं कंप्यूटर एसोसिएट केवल महिला मानी यहाँ आमर चली तेनाली नूतन कैंपस भी एगुड़ाक चलो ता छड़ा नूतन कैंपस आम कि सेंटर ऑफ एक्सेलेंसेस खोली बहुत जो थे कि नूतन पाठ्यक्रम निमती एग्जाम्पल तरीके रे सीमेंस सहित मिसिकी आम एडवांस मैन्युफैक्चरिंग एंड सीएनसी प्रोग्राम स्नाइडर सांगे रे मिसिकी इलेक्ट्रिसिटी ऑटोमेशन आउ एनर्जी मैनेजमेंट केम्पी सांगे रे मिसिकी इंडस्ट्रियल वेल्डिंग टेक्नोलॉजी टाटा स्ट्राइव सांगे रे हॉस्पिटैलिटी एवं ईएसएससीआई सांगे रे इलेक्ट्रॉनिक एंड हार्डवेयर आईसीटी सांगे रे हमें एग्रो वैलराइजेशन स्टार सी सांगे रे सौर ज्ञान कौशल तेणु एथिरे बहुत पाठ्यक्रम सम्मिलित हेबो या छोड़ा एही प्रतिष्ठान 10 जन उद्योगी को भी वैषयिक तालीम आवश्यक हस्तोपकरण आर्थिक एवं परामर्श प्रदान करिवार सहायता भी कर सारी आउ गोटे भल मुमेंट होता से 360 जन उज्ज्वला हिताधिकारी सिले जो उज्ज्वला बेनिफिशियरी से मानकु भी सिलई आ झोट उपकरण पर तालीम दि जाइला और बहुत कहवाक भी बहुत खुशी लगे जे एम कि लोक निजे निजस्व उत्पादन केन्द्र आरंभ कर 20 तारीख केवल से नुहे आउ गोटे जिनसपाई भी बहुत आमपाई भल रमर इंस्टिट्यूट ऑफ केमिकल टेक्नोलॉजी आउ आईओसी मिसिकी जो कैंपस प्रतिष्ठा करते जो प्रतिष्ठा होता तार जो आमको जमी मिली तार भी विधिवद्ध भूमि पूजा करा जीवो आपण माने जानिथिबे वैषयिक शिक्षा जगत रे मुंबई इंस्टिट्यूट ऑफ केमिकल टेक्नोलॉजी बहुत सुनामधन्य 1933 रु शिक्षा प्रदान करी आईसीटी ख्याति अर्जन करी चालिसी एटा गोटे विश्वस्तरीय अनुष्ठान जोटा कि डीम्ड यूनिवर्सिटी निजर 78 वर्ष यात्रा रे आईसीटी गवेषणा अनुसंधान और प्रजुक्ति विद्यार विकास क्षेत्र में स्वतंत्र स्थान सृष्टि करी पारिछि शिक्षा को व्यवहारिक एवं निजुक्ति एटा होछि सबटु इम्पोर्टेंट जिनस जोटा कि आईसीटी अच्छी जो आम आईसीटी आईओसी आउ गोटे स्टेप को आग को नौचु जो व्यवहारिक आ निजुक्ति प्रदान करी क्षेत्र में विकास क्षेत्र में से स्वतंत्र स्थान सृष्टि कर पार्टी प्रधानमंत्री श्री नरेन्द्र मोदी यही अनुचिंता को सार्थक करने दिवरे आईसीटी भाई अनुष्ठान सदा सर्वदा तत्पर एवं यही भाया विश्वस्तरीय शिक्षा अनुष्ठान को ओडिशा माटीर विकास प्रयास करते आमर मान्यवर मंत्री जो पेट्रोलियम मंत्री थे श्री धर्मेन्द्र प्रधान जी वर्तमान केन्द्र शिक्षा और कौशल विकास एवं उद्योग मंत्री अच्छा तांकर प्रचेष्टा फल गोटे आईसीटी एवं आईओसी मध्य गोटे बुझामणा होता एवं यहाँ डिसाइड होता जे आईसीटी दुईटा ऑफ कैंपस जो हम तादर गोटे ऑफ कैंपस भुवनेश्वर में प्रतिष्ठित हे इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन सहयोग रे आईसीटी निजर एक शाखा भुवनेश्वर में प्रतिष्ठा करिवार जो बुझामणा स्वाक्षर करतिला ताकु भी 18 मार्च 2018 भारतर महामानी महामहिम राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद करकमल आईसीटी आईओसी भित्तिप्रस्तर स्थापन करा यार स्टार्टिंग होता किंतु एक अस्थायी कैंपस रु गत 3 वर्ष मध्य 5 वर्षिया जो इंटीग्रेटेड एमटेक प्रोग्राम से पाठ्यक्रम चली रही है गोटे नुआ टाइप प्रोग्राम होता जोटा कि 5 इयर्स इंटीग्रेटेड प्रोग्राम जो थे बेसिकली इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इनक्लूडेड थिला
तेणु आईआईटी खड़गपुर सहायता रे शिल्प प्रायोजित दुई वर्षिया एग्जीक्यूटिव एमटेक प्रोग्राम भी वर्तमान स्टार्ट कराई जहाँ दुई वर्ष हो गला। खाद्य एवं फार्मा उपरे दुई वर्षिया नियमित एमटेक प्रोग्राम रे भी अध्ययन करछथि लोक। यह छड़ा 40 टी कृति व्यक्ति विभिन्न विषय रे गवेषणा रे एथरे निमग्न अछन्ति। लास्ट तीन शिक्षा वर्ष रे बहुत खुशी लगुच्छी जदिओ आम या अस्थायी कैंपस रु चल चलीचु एपर्यंत जोड़ा कि पुराणा आई आई टी भुवनेश्वर कैंपस थिला, किंतु ए तीनटी शिक्षा वर्ष रे आईसीटी भुवनेश्वर शिक्षक समाज इंटरनेशनल जर्नल 75 लेखा प्रकाश कर सारी। ता छड़ा आपण मैंने जानते एकाम्र क्षेत्र परिचय बिंदु सागर पुष्करिणी शुद्धता आने आईसीटी एक ज्ञानकौशल जोटा माने टेक्नोलॉजी रे करा जाई थिला, सेटा को भी आमर सीएसआर इंडियन ऑयल रे सीएसआर प्रोग्राम अंडर रे एटा को काम को करा जाई थिला। आरु या भितरे एतिकी भितरे मु इनफैक्ट काली तार फोटो भी काली रिसेंट फोटोज भी नहीं छी गत एपर्यंत 1600 घंटा जल सफा कार्य सरी छी। बिंदुसागर रो जल रो गुणवत्ता रे जथेष्ट उन्नति आसी तेणु ओडिशा प्रगति रे यही रथरे यात्री होता आईसी पाई आईसीटी पाई आमर एक विशाल स्थायी कैंपस हवाकू जाऊँगी एवं अगेन मुख्यमंत्री एवं भारत राज्य सरकार को जो आमको एथिपाई पूरी जिला डेलांग ब्लॉक रे प्राय 100 एकर जमीर चिन्हट करा सरची और 20 तारीख दिन माननीय मुख्यमंत्री नवीन पटनायक एवं भारत सरकार शिक्षा कौशल विकास उद्योग मंत्री श्री धर्मेन्द्र प्रधान एवं पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस गृह सहर व्यापार मंत्री श्री हरदीप सिंह एवं पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस राष्ट्रमंत्री श्री रामेश्वर तेली जमती मु कहली आमर मिनिस्टर ऑफ स्किल इन चार्ज एंड टेक्निकल एजुकेशन श्री प्रेमानंद नायक एवं सांसद अपराजिता षडंगी मैडम एवं सुरेश कुमार राउतराय सहित से दिन यही स्थायी कैंपस भूमि पूजन संपादन होगा जाऊँगी। तेणु दुईटी खुशखबर इंडियन ऑयल बहुत काम ये चली छड़ा ये दुईटी जो 20 तारीख दिन 11टा दिन 11टा बेले ये जिनस हाबाक प्रोग्राम हम एस डी आई स्थायी कैंपस जो ताराबोई अच्छी से अनुषित हम स्किल डेवलपमेंट इंस्टिट्यूट्र आम आमर प्लान अच्छी प्राय खर्च करने को 500 कोटी टंका खर्च करने को प्लान अच्छी एपर्यंत प्राय 255 कोटी टंका खर्च हो सारी एवं आउ प्लान भी आगे प्लान अच्छी बहुत स्टूडेंट जमती मुझे कहली जे आमर प्लान अच्छी आसंता 10 वर्ष भितर मिनिमम 50,000 स्टूडेंट को आम स्किल डेवलप प्रथम जो 6टा विभाग रे 6टा एरिया रे आमर चली थिला स्किल डेवलपमेंट अस्थायी कैंपस रु जोटा पायलट कैंपस थिला से गुड़ाक भी चलो। ता छड़ा जो सेंटर ऑफ एक्सलेन्स तैयारी सीमेंस है स्नाइडर है किंबा केम्पी है एम थ्रू रे भी चलो आ सब मिसिकी आसंता 10 वर्ष भितर एटलिस्ट 50,000 स्किल मैंने स्किल्ड लेबर स्किल्ड पीपल आमर बाहर। देखो आमको जमी मिल जाए जमी एवं मिल जाए तेणु आम टार्गेट करूँ जो 24 मास भितर यू चालू करने 24 मास भितर स्थायी कैंपस किंतु एपर्यंत आईसीटी आईयूसी जो अस्थायी कैंपस चली तेणु स्टूडेंट भी आमर बाहर स्टूडेंट आमर जो जॉइन करते से 5 वर्षिया इंटीग्रेटेड कोर्स आउ 2 वर्ष पर बाहर कारण 3 वर्ष आउ 2 वर्ष पर बाहर तेणु जो पर्यंत स्थायी कैंपस नई अस्थायी कैंपस रु चलो। आसंता 20 तारीख दिन ओडिशा रे स्किल डेवलपमेंट इंस्टिट्यूट भुवनेश्वर स्थायी कैंपस डेडिकेशन टू द नेशन लोकार्पण करा जीवो एवं ता संगरे आईसीटी आईओसी कैंपस जो स्थायी कैंपस हम तार भी भूमि पूजन हम जो दुईटा जाक उत्सव आम उत्सव दुईटा जाक मुख्यमंत्री श्री नवीन पटनायक करकमल
ଏବଂ ଉପସ୍ଥିତ ରହିବେ ଶ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ, କେନ୍ଦ୍ର ଶିକ୍ଷା ଓ ଔଦ୍ୟୋଗିକ ମନ୍ତ୍ରୀ, ଶିକ୍ଷା ଓ ଦକ୍ଷତା ଉଦ୍ୟୋଗ ମନ୍ତ୍ରୀ, ଏବଂ କେନ୍ଦ୍ର ପେଟ୍ରୋଲିୟମ୍ ଆଉ ନ୍ୟାଚୁରାଲ ଗ୍ୟାସ୍ ମନ୍ତ୍ରୀ ଶ୍ରୀ ହରଦୀପ ସିଂ ପୁରୀ, ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାର ସ୍କିଲ୍ ଆଉ ଟେକ୍ନିକାଲ୍ ଏଡୁକେସନ୍ ମିନିଷ୍ଟର ଶ୍ରୀ ପ୍ରେମାନନ୍ଦ ନାୟକ, ଏହାଛଡ଼ା ଅନ୍ୟମାନେ ବି ଉପସ୍ଥିତ ଏଥିରେ ରହିବେ।